हेलो बच्चों। रुद्रा, बच्चों क्या कर रहे हो यहाँ पर? अरे ये कहाँ आ गए हैं बच्चे? पेड़ के पास क्या कर रहे हो बच्चों? मिट्टी भर रहे हो? गड्ढा कर दिया है? अरे ट्रैक्टर में मिट्टी लेकर जेसीबी खराब हो गई है? लाओ दिखाओ मुझे, ठीक कर देता हूँ। अरे बच्चों की जेसीबी खराब हो गई यार। ओहो, जेसीबी को ठीक कर रहे हैं बच्चे। ठीक हो गई है? हो गई? अरे रुद्रा ने तो ठीक कर दी भाई। बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है ये तो। वाओ, जेसीबी से देखो कैसे मिट्टी भर रहे हैं बच्चे। ये ट्रैक्टर के ऊपर बाइक, वाओ ट्रैक्टर को चलाओ ओहो भाई, ओहो, ओहो, वाओ, कितने अच्छे से बैलून उड़ रहा है भाई। देखो बच्चों, अब अब ये देखो, अबे वाओ, बैलून कितना प्यारा बैलून है। अरे और ये देखो इस बच्चे ने क्या कर लिया। अरे डंपर लेके कहाँ जा रहे हो भाई? चलो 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 लेके आओ। चलो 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 चलो, वाओ वाओ। अरे ये देखो बच्चों, क्या कर रहे हैं ये बच्चे? क्या कर रहे हो बच्चों? मिट्टी में क्या है, क्या कर रहे हो? ये यहाँ क्या है? अरे ये क्या चीज है? चला के दिखाओ भाई बच्चे। ये देखो बच्चों, ये क्या चीज है? ये कैसे चल रही है भाई? अरे ये देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, ये क्या चीज है? अरे अरे अरे, ओहो, वाह, एक, रुक जाओ, ये देखो, ये देखो, ये वाह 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 वाह। अरे ये देखो, ये क्या कर दिया रुद्रा? ये क्या कर दिया? इसमें मिट्टी भर दी है। चलो छोटे बच्चे को दे दो चलाने को। चलो चलो चलो, चलाओ चलाओ चलाओ, जल्दी जल्दी। अरे ये देखो बच्चों, कितने सारे बच्चे हैं। ये क्या कर रहे हैं ये बच्चे? कहाँ जा रहे हो? ट्रैक्टर चलाओ, ट्रैक्टर, हाँ ट्रैक्टर चलाओ। अरे रुद्रा कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ गए? अभी आ रहे हो? अभी आ रहे हो? कहाँ जा रहे हो? ये देखो बच्चों, कैसे कैसे इसके अंदर मिट्टी भर गई है। ओहो, कितनी सारी मिट्टी ट्रैक्टर के अंदर भर गई है। कितना नोना ट्रैक्टर है, वाओ। और ये इससे बड़ा ट्रैक्टर है। चलो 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 चलो, अरे टक्कर लग गई ट्रैक्टर की। चलो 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 चलो। ये क्या है? ये जेसीबी है। ओहो, ये देखो, ये मिट्टी यहाँ पर गिरा दी है बच्चों ने। चलो चलो, क्या बना रहे हो बच्चों यहाँ? मिट्टी से क्या बनाओगे? पुल बना रहे हैं भाई बच्चे। वाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। क्या क्या हुआ? हल? कौन सा हल? अच्छा, हल नहीं मिल रहा। चलो हल ला के देता हूँ बच्चों का हल। ओहो, ये बच्चा ढूंढ रहा है अपना हल, और इसको ये बच्चा हल बोलता है। ये है इसका हल। चलो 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 चलो। अरे ट्रैक्टर के पीछे हल लगा दिया भाई, वाह वाह। अरे बच्चों, भाई भाई, ये यहाँ क्या छुपा पड़ा है? इसको निकालो, क्या है यार ये? वाह, चलो इसको निकालते हैं। क्या है ये? ओहो, ये है डांसिंग भीम। चलो इससे डांस कराते हैं बच्चों, फटाफट इससे डांस कराते हैं। ये देखो बच्चों, अब इसका देखना आप। अब इस डांसिंग भीम का डांस देखते हैं भाई। चल भाई, ये देखो, चल भाई डांसिंग भीम डांस कर दे। चल, अब गिर गया। अब
ये देखो कितना डांस किया है डांसिंग भीम ने।